हेलो दोस्तों, मैं संजना त्यागी आपके अपने यूट्यूब चैनल संजना बुटीक में आपका स्वागत करती हूं और आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वीडियो। और आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं, ये देखिए मेरे पास एक सूट है, ये मैं सूट सिलूंगी और इसका जो सलवार ना बनाकर मतलब जो बनवा रहे हैं उनका जो चॉइस है वो है जो सर्कुलर प्लाजो होता है वो बनवाने की। तो वो सर्कुलर प्लाजो मतलब अम्ब्रेला कट प्लाजो किस तरीके से बनाते हैं वो इसकी कटिंग और स्टिचिंग का वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो बने रहिए वीडियो पर। उसके लिए सबसे पहले मैं इसमें से सूट का जो कपड़ा है वो अलग कर देती हूँ और जो प्लाजो के लिए कपड़ा बाकी बचता है वो मैं अलग कर लेती हूँ। तो ये देखिए, ये मैंने इसमें से सूट का कपड़ा अलग कर दिया है और अब ये मैंने बिल्कुल स्क्वायर कपड़ा अपना अलग कर लिया है। और इसके ये देखिए चार कोने हैं, दो इस साइड से खुले हुए हैं और दो इस साइड से ये वाले बंद हैं। तो हमें इस कपड़े की ट्रायंगल शेप बनानी होगी, जिसके लिए हमें जो हमारा ये वाला कोना है ये उस कोने से मिलाना होगा कुछ इस तरीके से। तो ये देखिए, ये मैंने इसे फैला लिया है। अब पहले इसका हम जो यहाँ पर हिप साइज का निशान होता है वो लगा लेते हैं। इसके लिए जो आपका हिप साइज है उसको 4 में डिवाइड करना होगा आपको, जो कि हमारा यहाँ से जो हम हिप साइज यहाँ पर बनाएंगे जो हमारी मेजरमेंट है उसके अकॉर्डिंग 9 इंचेस बैठता है। तो हम पहले वो निशान लगा लेंगे। ये देखिए 9 इंच यहाँ पर है। अभी इस तरीके से इसे इक्वल कर लेंगे। यहाँ पर 13 इंचेस है, 13 इंचेस पर यहाँ निशान लगाएंगे इस तरीके से। ऊपर से इंच पे हिलना नहीं चाहिए। अब इसे थोड़ा डार्क कर लेते हैं। इसके बाद हम इस साइड यहाँ पर क्रोच एरिया का निशान लगा लेंगे, जो कि हम 4 इंच ऊपर बेल्ट लगाएंगे इसमें, जिससे कि हमारी लेंथ थोड़ी इंक्रीज हो जाए। और उसके बाद फिर ये हमें 13 इंच का कम से कम करना होगा। तो निशान लगा लेते हैं पहले और फिर बाकी की और फिटिंग बनाते हैं। अब यहाँ सबसे ऊपर बिल्कुल इसके टॉप पर यहाँ इंच टेप ऐसे दबा कर पकड़ेंगे और इसकी टोटल लेंथ का मार्क कर लेंगे। अब इसके लिए 4 इंच की बेल्ट कट कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा प्लाजो छटकर बिल्कुल तैयार है। ये हमने बेल्ट कट कर ली है इसकी और जो इसकी बात सिलाई करेंगे जिसका वीडियो भी मैं आपके पास शेयर करूंगी।